हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल ओ। जैसे साउंड आई हो गया, ए हो गया, ऐसे आज ई वाला हो गया। आज हम करेंगे ओ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे एफ आर ओ जी, क्या बन गया ये? फ्रॉग। एफ आर ओ जी, ये ओ क्या है इसमें? ओ इसमें साउंड है, वोवल ओ। जैसे ऊपर दिया हुआ है ना, ओ वाले वर्ड्स। अब चलते हैं जेड ओ यू। जेड ओ यू। एच ओ यू एस ई हाउस। आर ओ एस ई रोज। एफ ओ एक्स फोक्स। एफ ओ एक्स फोक्स। डी ओ जी डॉग। डी ओ जी डॉग। तो ये किस वाले साउंड के वर्ड्स हैं? सारे साउंड ऑफ वोवल ओ साउंड वाले वर्ड्स हैं। तो आगे चलते हैं। सी ओ जी को। टी ओ वाई टॉय। जे ओ जी जो। एफ आर ओ जी फ्रॉग। एल ओ टी लोट। बी ओ वाई बॉय। एम ओ पी मॉप। सी ओ ए टी कोट। अब हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल यू। यू के साउंड वाले वर्ड्स। जैसे जे यू आई सी ई जूस। ये यू क्या है? यू के साउंड वाले वर्ड हैं, जैसे ऊपर दिया हुआ है ना। क्यू यू ए आई एल क्विल। क्यू यू आई एल टी क्विल्ट। जे यू जी जग। वी यू एल टी यू आर ई वी यू एल टी यू आर ई वल्चर। डी यू सी के डक। एच यू जी हग। डी यू वी डग। एच यू वी हब। एम यू डी मड। आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय।